जी अस्सलाम वालेकुम। ये लाइटनिंग टू HDMI केबल है जिसका हम आज रिव्यू भी करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि इसको यूज़ किस तरह से करना है। ये 2 मीटर केबल है और ये iPhone 11 Pro Max XS XR X 8 Plus 7 6 सब पे चलती है और iPad Air Mini Pro 10.5 और 12.9 सब iPads पे चलती है। ये ठीक हो गया जी। उसके बाद ये 1080 पिक्सल है, HD है, HD केबल है। अच्छा, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है केबल की क्वालिटी बेहतरीन है। अच्छा, अब आपको बताएंगे कि आपने इसको यूज़ कैसे करना है। ये केबल खोली, ये साइड आपने HDMI इनपुट जहाँ पे देनी है वहाँ पे ये साइड अपनी इंसर्ट कर देनी है। ये एप्पल लाइटनिंग पोर्ट में लग जाएगी और यहाँ से आपने इसको पावर दे देनी है 5 वोल्ट। 5 वोल्ट का अडाप्टर या मोबाइल कोई भी चीज़ लग जाएगी। ये देखेंगे अब हम देने लगे हैं यहाँ पे। ये मैंने इसको 5 वोल्ट की पावर दे दी। ये यहाँ से मैंने ये, क्योंकि मैंने अपने लैपटॉप में आपको दिखाना है कि मैंने यहाँ पे कैप्चर कार्ड पहले से लगाया हुआ, वहाँ पे ये मैंने इंसर्ट कर दी। ठीक हो गया। और ये देखेंगे एप्पल को लगा दिए और ये चल गया। बस ये सो सिंपल है सारा। ओके, थैंक यू। ओ यार, इत्थे फोटो का जैसे लाई सारी दुनिया में फोटो दिख रही।